भाग 15। आनंद। चलता था धीरे धीरे वो एक यात्रियों का दल, सरिता के रम्य पुलिन में गिरिपथ से ले निज संबल, या सोमलता से आवृत वृष धवल धर्म का प्रतिनिधि। घंटा बजता तालों में उसकी थी मंथर गतिविधि। वृष रज्जु वाम कर में था, दक्षिण त्रिशूल से शोभित। मानव था साथ उसी के मुख पर, था तेज अपरिमित। केहरी किशोर से अभिनव अवयव प्रस्फुटित हुए थे। यौवन गंभीर हुआ था जिसमें कुछ भाव नए थे। चल रही इड़ा भी वृष के दूसरे पार्श्व में नीरव। गैरिक वसना संध्या सी जिसके चुप थे सब कलरव। उल्लास रहा युवकों का शिशुगण का था मृदु कलकल। महिला मंगल गानों से मुखरित था वो यात्री दल। चमरों पर बोझ लदे थे वो चलते थे मिल अविरल। कुछ शिशु भी बैठे उन्हीं पर अपने ही बने कुतूहल। माताएं पकड़े उनको बातें थी करती जाती। हम कहाँ चल रहे ये सब उनको विधिवत समझाती। कह रहा एक था तू तो कब से ही सुना रही है। अब आ पहुंची लो देखो आगे वो भूमि यही है। पर बढ़ती ही चलती है रुकने का नाम नहीं है। वो तीर्थ कहाँ है कह तो जिसके हित दौड़ रही है। वो अगला समतल जिस पर है देव दारू का कानन। घन अपनी प्याली भरते ले जिसके दल से हिमकन। हाँ इसी ढालवे को जब बस सहज उतर जावे हम, फिर सन्मुख तीर्थ मिलेगा वह अति उज्ज्वल पावनतम। वो इडा समीप पहुंचकर बोला उसको रुकने को। बालक था मचल गया था कुछ और कथा सुनने को। वो अपलक लोचन अपने पादराग्र विलोकन करती। पथ प्रदर्शिका सी चलती धीरे धीरे डग भरती। बोली हम जहां चले हैं वो है जगती का पावन। साधना प्रदेश किसी का शीतल अति शांत तपोवन। कैसा क्यों शांत तपोवन विस्तृत क्यों ना बताती। बालक ने कहा इडा से। वो बोली कुछ सकुचाती। सुनती हूं एक मनस्वी था वहां एक दिन आया। वो जगती की ज्वाला से अति विकल रहा झुलसाया। उसकी वो जलन भयानक फैली गिरी अंचल में फिर। दावा अग्नि प्रखर लपटों ने कर लिया सघन बन अस्थिर। थी अर्धांगिनी उसी की जो उसे खोजती आई। ये दशा देख करुणा की वर्षा दृग में भर लाई। वरदान बने फिर उसके आंसू करते जग मंगल। सब ताप शांत होकर बन हो गया हरित सुख शीतल। गिरी निर्झर चले उछलते छाई फिर से हरियाली। सूखे तरु कुछ मुस्क्याए फूटी पल्लव में लाली। वो युगल वहीं अब बैठे संस्कृति की सेवा करते। संतोष और सुख देखकर सबकी दुख ज्वाला हरते। है वहां महारिद निर्मल जो मन की प्यास बुझाता। मानस उसको कहते हैं सुख पाता जो है जाता। तो ये वृक्ष क्यों तू यूं ही वैसे ही चला रही है। क्यों बैठ न जाती इस पर अपने को थका रही है। सारस्वत नगर निवासी हम आए यात्रा करने। ये व्यर्थ रिक्त जीवन घट पीयूष सलील से भरने। इस वृषभ धर्म प्रतिनिधि को उत्सर्ग करेंगे जाकर। चिरमुक्त रहे ये निर्भय स्वच्छंद सदा सुख पाकर। सब संभल गए थे आगे थी कुछ नीची उतराई। जिस समतल घाटी में वो थी हरियाली से छाई। क्षमताप और पथ पीड़ा क्षण भर थे अंतर्निहित। सामने विराट धवल नग अपनी महिमा से विलसित। उसकी तलहटी मनोहर श्यामल तृण विरोध वाली। नवकुंज गुहा गृह सुंदर रिद से भर रही निराली। वो मंजरियों का कानन कुछ अरुण पीत हरियाली। प्रति पर्व सुमन संकुल थे छिप गई उन्हीं में डाली। यात्री दल ने रुक देखा मानस का दृश्य निराला। खगमृग को अति सुखदायक छोटा सा जगत उजाला। मरकत की वेदी पर ज्यों रखा हीरे का पानी। छोटा सा मुकुर प्रकृति या सोई राका रानी। दिनकर गिरी के पीछे अब हिमकर था चढ़ा गगन में। कैलाश प्रदोष प्रभा में स्थिर बैठा किसी लगन में। संध्या समीप आई थी उस सर के वलकल वसना। तारों के अलग गुधी थी पहने कदम्ब की रचना। खगकुल किलकार रहे थे कलहंस कर रहे कलरव। किन्नरियां बनी प्रतिध्वनि लेती थी ताने अभिनव। मनु बैठे ध्यान निरत थे उस निर्मल मानस तट में। सुमनों की अंजलि भरकर श्रद्धा थी खड़ी निकट में। श्रद्धा ने सुमन बिखेरा शत मधुओं का गुंजन। भर उठा मनोहर नभ में मनु तन्मय बैठे उन्मन। पहचान लिया था सबने फिर कैसे अब वो रुकते। वो देव द्वंद द्युतिमय था फिर क्यों ना प्रणति में झुकते। तब वृषभ सोमवाही भी अपनी घंटा ध्वनि करता।
बढ़ चला इडा के पीछे, मानो भी था डग भरता। हाँ, इडा आज भूली थी पर क्षमा न चाह रही थी। वो दृश्य देखने को निज दृग युगल सराह रही थी। चिरमिलित प्रकृति से पुलकित वो चेतन पुरुष पुरातन, निज शक्ति तरंगायित था, आनंद अंबु निधि शोभन। भर रहा अंक श्रद्धा का मानो उसको अपना कर, था इडा शीश चरण पर वो पुलक भरी गदगद स्वर। बोली, मैं धन्य हुई हूं जो यहाँ भूल कर आई, हे देवी तुम्हारी ममता बस मुझे खींचती लाई। भगवती समझी मैं सचमुच कुछ भी ना समझ सकी थी मुझको, सबको ही भुला रही थी अभ्यास यही था मुझको। हम एक कुटुंब बनाकर यात्रा करने हैं आए, सुनकर ये दिव्य तपोवन जिसमें सब अग छूट जाए। मनु ने कुछ कुछ मुस्कुरा कर कैलाश और दिखलाया, बोले देखो कि यहाँ पर कोई भी नहीं पराया। हम अन्य ना और कुटुंबी, हम केवल एक हम ही हैं। तुम सब मेरे अवयव हो जिसमें कुछ नहीं कमी है। शापित ना यहाँ है कोई, तापित पापी ना यहाँ है। जीवन वसुधा समतल है, समरस है जो कि जहाँ है। चेतन समुद्र में जीवन लहरों सा बिखर पड़ा है, कुछ छाप व्यक्तिगत अपना निर्मित आकार खड़ा है। इस ज्योत्सना के जल निधि में बुद्बुद सा रूप बनाए, नक्षत्र दिखाई देते अपनी आभा चमकाए। वैसे अभेद सागर में प्राणों का सृष्टि क्रम है, सब में घुल मिलकर रसमय रहता ये भाव चरम है। अपने दुख सुख से पुलकित ये मूर्त विश्व सचराचर, चितिका विराट वपु मंगल ये सत्य सतत चित सुंदर। सबकी सेवा न पराई, वो अपनी सुख संस्कृति है। अपना ही अणु अणु कण कण द्वैता ही वो विस्मृति है। मैं की मेरी चेतनता सबको ही स्पर्श किए सी, सब भिन्न परिस्थितियों की है मादक घूंट पिए सी। जगले उषा के दृग में सो, ले निशी की पलकों में, हाँ स्वप्न देख लो सुंदर उलझन वाली अलकों में। चेतन का साक्षी मानव हो, निर्विकार हंसता सा, मानस के मधुर मिलन में गहरे गहरे धंसता सा। सब भेद भाव भुलवा कर दुख सुख को दृश्य बनाता, मानव कह रे ये मैं हूं, यह विश्व नीण बन जाता। श्रद्धा के मधु अधरों की छोटी छोटी रेखाएं, रागारुण किरण कलासी, विकसी मन स्मित लेखाएं। वो कामा यानी जगत की मंगल कामना अकेली थी, ज्योतिषमती प्रफुल्लित मानस तट की वनबेली। वो विश्व चेतना पुलकित थी, पूर्ण काम की प्रतिमा, जैसे गंभीर महारिद हो भरा विमल जल महिमा। जिस मुरली के निस्वन से यह शून्य रागमय होता, वो कामायनी विहंसती अगजग था मुखरित होता। क्षण भर में सब परिवर्तित अणु अणु थे विश्व कमल के, पिगल पराग से मचले आनंद सुधा रस छलके। अति मधुर गंधवा बहता परिमल बूंदों से सिंचित, सुख स्पर्श कमल केसर का कर आया रज से रंजित। जैसे असंख्य मुकुलों का मादन विकास कर आया, उनके अछूत अधरों का कितना चुंबन भर लाया। रुक रुक कर कुछ इटलाता, जैसे कुछ हो वो भूला, नव कनक कुसुम रज धूसर मकरंद जलत सा फूला। जैसे वनलक्ष्मी ने ही बिखरा, या हो केसर रज, या हेमकुट हिम जल में छलकता पर छाई निज। संस्कृति के मधुर मिलन के उच्छ्वास बनकर निजदल, चल पड़े गगन आंगन में कुछ गाते अभिनव मंगल। वल्लरियां नृत्य निरत थी, बिखरी सुगंध की लहरें, फिर वेणुरंध्र से उठकर मूर्छना कहाँ अब ठहरे। गूंजते मधुर नुपुर से मदमाते होकर मधुकर, वाणी की वीणा ध्वनि सी भर उठी शून्य में झिलकर। उन्मद माधव मलया नील दौड़े सब गिरते पड़ते, परिमल से चली नहाकर काकली सुमन थे झड़ते। सिकुड़न कौशेई वसन की थी विश्व सुंदरी तन पर, या मादन मृदुतम कंपन छाई संपूर्ण सृजन पर। सुख सहचर दुख विदूषक परिहास पूर्ण कर अभिनय, सबकी विस्मृति के पट में छिप बैठा था अब निर्भय। थे डाल डाल में मधुमय मृदु मुकुल बने झालर से, रसभार प्रफुल्ल सुमन सब धीरे धीरे से बरसे। हिमखंड रश्मि मंडित हो मणि दीप प्रकाश दिखाता, जिनमें समीर टकरा कर अति मधुर मृदंग बजाता। संगीत मनोहर उठता मुरली बजती जीवन की, संकेत कामना बनकर बतलाती दिशा मिलन की। रश्मियां बनी अफसरियां अंतरिक्ष में नचती थी, परिमल का कनकन लेकर निज रंग मंच रचती थी। मासल सी आज हुई थी हिमवती प्रकृति पाषाणी, उस लाल रास में विहरल थी हंसती सी कल्याणी। वो चंद्र किरीट रजत नग स्पंदित सा पुरुष पुरातन, देखता मानसी गौरी लहरों का कोमल नर्तन। प्रतिफलित हुई सब आंखें उस
प्रेम ज्योति विमला से, सब पहचाने से लगते अपनी ही एक कला से। समरस थे जड़िया चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था।